सो गाइस हम सुबह सुबह आ चुके हैं। जरा ये नजारा चेक कीजिए, चारों तरफ कोहरा ही कोहरा। और ये देख सकते हैं ये क्या है, गजब। बहुत ही मजा आ रहा है। हम ले रहे मौसम का मजा, ठंडा ले रहे हमारी मजा, क्या ही बोले भाई साहब। एकदम कतई कतई ठंड से मरे जा रहे रे भाई, मरे जा रहे हैं। बहुत ठंडा, पानी भी बहुत ठंडा है भाई साहब। ये चेक कीजिए, ये इसको क्या बोलते हैं आप लोग, कमेंट बता दीजिए।